राजस्थान एंड एमपी में जो कफ सिरप देने के बाद में बच्चों के साथ में हुआ बहुत अनफॉर्चुनेट है। इसी को लेके सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक एडवाइजरी इशू की है कि लेस देन 2 इयर्स के बच्चों में कफ सिरप अवॉइड करना है। अगर देना है तो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही देना है। अब लेस देन 2 इयर्स के बच्चों में यूजुअली कफ सिरप की जरूरत होती नहीं है। क्यों? सबसे पहले कफ जो होता है नेचुरल प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। जो भी हमारी बॉडी में कुछ इरिटेंट, वायरस, बैक्टीरिया होता है उसके अगेंस्ट एक लंग मैकेनिज्म है जिससे कफ के थ्रू को सबको बाहर निकालता है। तो हमें कफ सप्रेसेंट की जरूरत नहीं होती है। सेकंड, जो छोटे बच्चे होते हैं स्पेशली लेस देन 6 मंथ्स में, ये जो कफ सिरप बने होते हैं इनके रिसेप्टर्स होते ही नहीं है। वो प्लेसिबो की तरह काम करते हैं, वो बिल्कुल ऐसे ट्रीटमेंट की तरह काम नहीं करते हैं। थर्ड, जो कफ सिरप होते हैं उनके काफी हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं, लाइक सिडेशन हो जाता है, हार्ट रेट इंक्रीज हो जाता है, कई बार सीएनएस में भी इफेक्ट करता है। अब कफ सिरप नहीं दे तो क्या करें आप? सबसे पहले अगर बच्चे को थोड़ा बहुत रनी नोज है, कफ ओकेजनली है, तो आपको नेजल सलाइन ड्रॉप डालना है। जो नेजल सीक्रेशंस आ रहे हैं उसको नेजल एस्पिरेटर से आपको निकाल देना है। सेकेंड, आपको जो रूम है उसमें ह्यूमिडिफायर यूज करना है। थर्ड, आपको स्टीम बाथ देना है। अगर बच्चा मोर देन 6 मंथ्स है तो उसको वार्म सूप, वार्म बाथ एंड ये सब चीजें करना है। फोर्थ, अगर आप बच्चा मोर देन 1 ईयर का है तो आप होम रेमेडीज कर सकते हो, लाइक जिंजर हनी, तुलसी, टर्मरिक मिल्क, ये सब दे सकते हो। तो कमेंट रेमेडीज विल टेल यू फ्यू रेमेडीज फॉर द कफ।